हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम है जाबिर। आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम अमोक्सिसिलिन कैप्सूल 250 mg के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कंपोजिशन, यूजेस, प्राइस, डोज, साइड इफेक्ट, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, जेनरिक एस्टिमेट है, सबको जानेंगे तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, कैप्सूल का नाम है अमोक्सिसिलिन 250 mg। ये सरले इंटरफार कंपनी का जेनरिक प्रोडक्ट है। इसका कंपोजिशन रहता है अमोक्सिसिलिन कैप्सूल 250 mg। ये 15 कैप्सूल की पैकिंग आता है, आप देख सकते हैं। ये रेड और वाइट कलर का कैप्सूल आता है और इसकी कीमत रहती है 34 रुपये 77 पैसे। ये छोटा सा कैप्सूल है, निगलने में आसानी है। जेंट्स लेडीज़ कोई भी इस्तेमाल में ला सकता है। इसको डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल में लाया जाता है। तो मैं आपको बता दूं, ये एक तरह का एंटीबायोटिक है। इससे क्या ठीक ये किस रोग में इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। ये एंटीबायोटिक है निमोनिया, सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ला और गला दुखना, जुकाम होना, गला दुखना, गले में खराश होना, या फिर यूरिन इन्फेक्शन होना, फोड़ा फुंसी होना, घाव होना, पुरानी खांसी, या फिर फेफड़ों में सूजन होना, या फिर अस्थमेटिक पेशेंट को सांस में तकलीफ होना, ठीक है, तो हल्का बुखार होना, तो उन सभी कंडीशन में अमोक्सिसिलिन को इस्तेमाल में लाया जाता है। अमोक्सिसिलिन को आरएमपी डॉक्टर बहुत ही सबसे ज़्यादा अमोक्सिसिलिन कैप्सूल को इस्तेमाल में लाते हैं, क्योंकि उनके पास सबसे ज़्यादा पेशेंट आते हैं नज़ला, खांसी, जुकाम, एलर्जी, ये फोड़ा फुंसी, दांत का दर्द। तो उन सभी कंडीशन में अमोक्सिसिलिन को दिया जाता है। कम प्रॉब्लम में वो 250 mg देते हैं और ज़्यादा प्रॉब्लम में वो 500 mg देते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको बता दिया है, इन सभी कंडीशन में इस कैप्सूल के इस्तेमाल में लाया जाता है। ये एक नॉर्मल एंटीबायोटिक है, बहुत ज़्यादा एडवाइस करते हैं इसको डॉक्टर, आरएमपी डॉक्टर इसको बहुत ज़्यादा देते हैं। तो ये आपको नज़दीकी मेडिकल कमेंट से आसानी से मिल जाता है डिस्काउंट के साथ। तो इस कैप्सूल की डोज आपका डॉक्टर ही आपको बताता है। वैसे इसको खाना खाने के बाद पानी के साथ लिया जा सकता है। इसका साइड इफ़ेक्ट भी हैं, जैसे इसको लेने के बाद बॉडी इरेक्शन होना, हेडेक होना, लूज मोशन होना, तो इसके साइड इफ़ेक्ट देखे जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने कंपोजिशन बता दिया, यूजेस बता दिया, प्राइस बता दिया, डोज आपका डॉक्टर ही बताएगा आपके हिसाब से। साइड इफ़ेक्ट मैंने बता दिया, कंपनी का नाम मैंने बता दिया, जेनरिक प्रोडक्ट है। आपको नोमॉक्स के नाम से सिप्ला कंपनी का ओरिजिनल में मिल जाता है। कृपया ध्यान दें, दवाई लेते समय एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखना चाहिए। दवाई का ओवरडोज नहीं लेना चाहिए। इन्फॉर्मेशन आपकी जानकारी के लिए। कृपया सेल्फ मेडिकेशन ना करें, दवाई का कोर्स पूरा करना चाहिए। बच्चों की पहुंच से दवा दूर रखनी चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सब कुछ अच्छे से दे दूंगा, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कुछ कमेंट रहता है, मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू। एलोपैथिक और आयुर्वेदिक दवाइयों की संपूर्ण जानकारी के लिए इस चैनल को